तो दोस्तों Realme का ब्रांड न्यू स्मार्टफोन Realme 6 इंडिया में लॉन्च हो गया है। इसी Realme 6 के कुछ हाईलाइटेड फीचर जैसे कि आपको रियर साइड में 64 मेगापिक्सल का क्वाड रियर कैमरा दिया गया है, 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले प्रोवाइड किया गया है, 30 वाट फास्ट चार्जिंग सपोर्ट दिया गया है। तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे Realme 6 स्मार्टफोन के फुल स्पेसिफिकेशन के बारे में और इंडिया में कितने प्राइस पे लॉन्च किया गया है। तो आप भी ज्यादा जानना चाहते हैं इसी Realme 6 स्मार्टफोन के बारे में, तो इस वीडियो को शुरू से एंड तक देखिएगा। आइए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Realme 6 के फ्रंट साइड के बारे में। बड़ी सी डिस्प्ले दी गई दोस्तों, 6.5 इंच का फुल HD प्लस रेजुलेशन वाला IPS डिस्प्ले दिया गया है जो कि सिंगल पंच होल के साथ आता है और इसी पंच होल में आपको सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है, f2.0 अपर्चर के साथ आता है। उसके साथ ही आपको 90 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट वाला डिस्प्ले प्रोवाइड किया गया है और साथ में आपको फेस अनलॉक का फीचर भी दिया गया है। आगे बढ़ते और अब बात कर लेते हैं Realme 6 का डिजाइन और कैमरा के बारे में। डिजाइन के बारे में बात करें दोस्तों तो रियर साइड में आपको कुछ इस तरीके का डिजाइन दिया गया है जहां पे आपको पॉलीकार्बोनेट का बैक दिया गया है जो कि 3D ग्लॉसी ग्रीन फिनिशिंग के साथ आता है। उसके साथ ही आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट दिया गया है। कैमरे की अगर हम बात करें दोस्तों तो रियर साइड में आपको क्वाड कैमरा सेटअप दिया गया है जिसका मेन सेंसर 64 मेगापिक्सल का है, f1.8 अपर्चर के साथ आता है। इस कैमरे में जो सेंसर यूज किया गया है सैमसंग का GW1 सेंसर यूज किया गया है। 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड लेंस, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो लेंस दिया गया है। बाकी दोस्तों आप यहाँ पे 4K वीडियो निकाल पाएंगे, स्लो मोशन का ऑप्शन है, अल्ट्रा वाइड में आप वीडियो रिकॉर्ड कर पाएंगे। आगे बढ़ते और अब बात कर लेते हैं Realme 6 के प्रोसेसर के बारे में। तो दोस्तों इस स्मार्टफोन में MediaTek का Helio G90T प्रोसेसर दिया गया है जो कि एक ऑक्टा कोर प्रोसेसर है और यहाँ पे आपको मिल जाता है 3 रैम वेरिएंट, 4GB, 6GB और 8GB। यहाँ पे जो रैम यूज किया गया दोस्तों LPDDR4 रैम यूज किया गया है। स्टोरेज टाइप में UFS 2.1 यूज किया गया है। उसके साथ ही आपके यूजर एक्सपीरियंस को बेहतर बनाने के लिए Android 10 का सपोर्ट दिया गया है जो कि कस्टमाइज किया गया है Realme UI के साथ। कनेक्टिविटी की बात करें दोस्तों तो चार्जिंग के लिए आपको Type-C पोर्ट दिया गया है, 3.5 ऑडियो जैक, डुअल सिम स्लॉट और SD कार्ड का ऑप्शन दिया गया है। उसके साथ ही आपको 4300 mAh का बैटरी दिया गया है जो 30 वाट फास्ट चार्जिंग VOOC 4.0 सपोर्ट के साथ आता है और बॉक्स में आपको 30 वाट का चार्जर भी दिया गया है। कलर वेरिएंट की बात करें दोस्तों तो Realme 6 को 2 कलर वेरिएंट में लॉन्च किया गया है। पहला है कॉमेट ब्लू, दूसरा है कॉमेट व्हाइट। और अब फाइनली बात कर लेते हैं Realme 6 के प्राइस और वेरिएंट के बारे में। तो इस स्मार्टफोन को 3 वेरिएंट में लॉन्च किया गया है। पहला वेरिएंट है 4GB रैम 64GB इंटरनल स्टोरेज जिसका प्राइस 12,999 रुपये रखा गया है। दूसरा वेरिएंट है 6GB रैम 128GB इंटरनल स्टोरेज जिसका प्राइस 14,999 रुपये रखा गया है। तीसरा वेरिएंट है 8GB रैम 128GB इंटरनल स्टोरेज जिसका प्राइस 15,999 रुपये रखा गया है। अगर आप इसी Realme 6 को खरीदना चाहते हैं दोस्तों तो फ्लिपकार्ट से आप खरीद पाएंगे। इसका पहला सेल 11 मार्च से शुरू होने वाला है। साथ ही साथ ऑफलाइन मार्केट से भी आप खरीद पाएंगे और realme.com से भी आप खरीद पाएंगे। तो दोस्तों Realme 6 स्मार्टफोन के बारे में कुछ यही थी इन्फॉर्मेशन। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आया होगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर दिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। धन्यवाद।